दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम लोग अपने गाड़ी के चेन क्लीन करेंगे और पूरी गाड़ी साफ़ कराएंगे, क्योंकि आप सबको पता है अभी परसों लगभग एक दो दिन में दशहरा आ जाएगा, या फिर शायद जिस दिन मैं वीडियो डाल रहा हूँ उसी दिन दशहरा है। तो गाड़ी की बढ़िया से चेन साफ़ करते हैं। मैंने पेट्रोल भी ला लिया हूँ, तो पेट्रोल साफ़ करेंगे, थोड़ा अच्छे से साफ़ कर पाएंगे। और साथ ही साथ गाड़ी का पूरा चेन का जितने भी पार्ट है उसमें से थोड़ी सी आवाज़ आती है मेरे इसमें, तो वो भी चेक करेंगे क्यों आती है। और उसके टीथ्स चेक कर लेंगे, मतलब उसके बाद पूरी गाड़ी को जाएंगे, खुद साफ़ नहीं करेंगे, बाहर से साफ़ करवा लेंगे, बस चेन हम लोग खुद साफ़ करेंगे। और अभी चेक करते हैं कि क्या हाल है, क्योंकि लगभग काफ़ी ज़्यादा चला चुका हूँ मैं। मतलब एक बार जो मैंने पिछली बार वीडियो बनाया था लद्दाख से आने के बाद, जब मैंने उसका चेन सॉकेट खोला था, उस समय बस साफ़ किया, उसके बाद से अभी तक वापस वो नहीं खोला है मैंने। गाड़ी तो हमने लगा ली है चेन क्लीन करने के लिए, और अभी तो गाड़ी की हालत आप देख सकते हो, बिफोर और आफ्टर का आपको ट्रांजिशन देखने मिलेगा। और ये देखो क्या हाल है, चेन के आसपास तो बहुत ही गंदा है, खासकर चेन देख सकते हो अपनी क्या हाल है चेन का। एक ये देखो, तो मतलब आवाज़ काफ़ी करती है जैसी पानी में जाती है, तो उसको भी अपन चेक कर लेंगे। और मुझे लगता है गंदगी के कारण ही हो रहा है, तो ऐसा कुछ हाल है अभी। और ये पूरा सॉकेट अपन खोलेंगे, देखेंगे यहाँ पे कितना ग्रीस व्रीस जमा हो गया होगा, मतलब वही कचरा ग्रीस क्या ही बोलेंगे, जाले भी लग गए हैं यहाँ तक, ये देखो। तो ऐसा हाल है अभी फिलहाल गाड़ी का, तो इसको बराबर साफ़ करेंगे। और मतलब अभी सिर्फ चेन साफ़ करेंगे, बाहर जाके इसकी वॉशिंग कराएंगे। तो चलिए शुरू हो जाते हैं। में हमको कुछ इतना सामान लगेगा, ये हमारा टूल बॉक्स है, ये हमारा कवर खोलने के लिए। उसके बाद ये एक ब्रश है जिससे चेन साफ़ होगी, ये एक कपड़ा थोड़ा सा मतलब लास्ट टच देने के लिए, और ये ब्रश जहाँ जहाँ ये ब्रश नहीं जाएगा वहाँ वहाँ ये ब्रश जाएगा। और फिर लास्ट में ये हमारा पेट्रोल। पहले हम लोग ये वाले एलन की से, ये यहाँ पे 3 नट है देखो, 1 2, ये नीचे के 2, इसको खोल लेते हैं। लो भाई, सारे नट खुल चुके हैं। अब अपना ये कवर बाहर निकल गया। देखो इधर तो उतना कचरा तो है बोलना, अच्छा खासा। ये देखो, ये यहाँ पे एक लेयर ही जमी हुई है, ऐसा कुछ हाल है इधर का। और इसका हाल देखो आप पहले, इसका हाल सबसे ज़्यादा बेहाल है। देख रहे हो, पूरा आधा किलो मिट्टी इधर जमी हुई है। महाकुंभ की मिट्टी। पिछले बार लद्दाख की मिट्टी ये देखो, कितना जमा लद्दाख से ज्यादा जमा देखो पूरा मिट्टी, आधा किलो मिट्टी लेके अपनी गाड़ी चल रही थी साथ साथ में। और यहाँ का हाल भी वैसा ही है कुछ, तो इसको थोड़ा सा क्लीन करना पड़ेगा, जो आपको दिखेगा उसे करना पेचकस से। ये देखो लेयर लेयर में एक नट यहाँ डाल सकते। ये देखो भाई क्या हाल है गाड़ी के कचड़े का, इतना कचड़ा उसमें जमा था, चोखा जमा है चोक। ये देखो, ओ भाई इसीलिए आवाज़ कर रही होगी शायद बहुत। थोड़ा सा भी इसमें ऑयलिंग करो, बारिश में निकल जाओ अबे लेकिन लद्दाख वाले में इसमें उससे कम था शायद। लद्दाख में हाँ, उसमें इतना नहीं था। हाँ इस बार आप बहुत कीचड़ कीचड़ से आया ना, मैं जब प्रयागराज से आया तो, ये एक ट्रिप का तो प्रयागराज से जब इस बार आया तो बहुत पूरा कीचड़ में ही थी ना गाड़ी। ये देखो भाई हाल, यहाँ भी देखो कितना कचड़ा जमा है। मैंने एक चेन क्लीनर लेके आया था, बोला कभी तो काम है। चेन क्लीनर से तो अपन ये भी साफ कर सकते हैं ना थोड़ा बहुत। करना ही पहले इस पे अपन पेट्रोल डाल देते हैं, चाहे थोड़ा सा कचड़ा जो है वो लूज हो। और इस पे भी थोड़ा डाल देते हैं। ये देखो भाई पूरा कचरा ढीला करने के लिए अपन ने, और इधर भी मार देते हैं, साफ कर लेते हैं भाई। हो गया।
ये देखो, अब ये अपना कचरा लूज करेगा तब अपन इस पे ब्रश से मारेंगे। इस पे मारा क्या? ये देखो भाई, शुरू हो जाओ। तब पेट्रोल खर्च हो सकता है इसके साफ़ करने में। और ये चीज़ भी आपको हर बार तो करनी नहीं है, समझ लो 50 रुपये का पेट्रोल आपको लगेगा, पूरा साफ़ हो जाएगा। इसकी जगह अगर आप चेन क्लीन यूज़ करोगे तो आपका समझ लो 200-300 रुपये का नाश हो जाएगा और मन भर के साफ़ भी नहीं होगा। रुक जाओ, पेट्रोल तो इतना साफ़ हो गया है। अब हम लोग इसको साफ़ करेंगे। तो इस पे मारते बढ़िया पेट्रोल अच्छे से, पहले पेट्रोल मारते बराबर इसको घिसना शुरू, क्योंकि फिर पेट्रोल सूखने के बाद ये वापस जम जाता है। ये देखो भाई, अभी कुछ इतना साफ़ हुआ है और अब इसको हम लोग लेके जा रहे हैं वॉशिंग सेंटर, जहाँ गाड़ी साफ़ होगी उसके साथ साथ ये भी साफ़ हो जाएगा। ये भी अच्छा साफ़ हो ही गया है, तो चलो पटपट इसको गाड़ी को अब क्लीन करवाते हैं। ये पूरा क्लीन करने के बाद हमको दिखा कि जैसे देखो मेरे जो ये आगे वाले ये जो टीथ्स है, ये देखो थोड़े से ऊपर की तरफ पॉइंटेड है। देखो थोड़ा ऊपर की तरफ ये पॉइंटेड है, उसके कारण ही इसके आवाज़ आती है इसमें से। मतलब जब भी ऑयल सूख जाता है तो ये आवाज़ शुरू कर देता है। तो वैसे भी इसकी लाइफ ख़त्म हो चुकी है, अपन ने लगभग 20,000 से ज़्यादा चला लिया है गाड़ी को, और ये चेन स्प्रॉकेट की लाइफ ही 20,000 किलोमीटर की रहती है। तो इसको चेंज कराना पड़ेगा, लगभग 2-2.5 हज़ार का खर्चा है। तो इसको आराम से करवाएंगे, अभी इतना कुछ वो नहीं है, मतलब अभी करवाओ ऐसा नहीं है, आराम से इसको चेंज करवा सकते हैं जब भी अगली सर्विस वगैरह करवाएंगे। तो ये काम अपने को करवाना रहेगा, और ये रीज़न अपने को मिला आवाज़ आने का। ये लो भाई, अभी भीड़ लगी है, फिर अपना नंबर आएगा। भाई हो गई अपनी गाड़ी साफ, ऐसा कुछ हाल है। और ये देखो, ये भी इसको भी थोड़ा प्रेशर वॉशर से वॉश करा दिया। ये देखो भाई, ये जो इसके दांत है ना, ये दांत देखो हल्के हल्के आपको ऊपर की तरफ पॉइंटेड दिखेंगे ऐसे, जिसके कारण अपनी चेन का जो ऑयल है वो जल्दी सूख जाता है। देखो ये वाला, देखो ये वाला थोड़ा सा ऊपर की तरफ पॉइंटेड है, ये वाला थोड़ा ठीक है, ये वाला ऊपर की तरफ पॉइंटेड है, ये वाला भी ऊपर की तरफ पॉइंटेड है। इसके कारण वो अपनी चेन से टकराता है और अपने चेन का जो ऑयल है जल्दी सूख जाता है, अपनी चेन आवाज़ करती है। फिलहाल अपन ने साफ़ वाफ करवा दिया है इसको बढ़िया से, ऐसा कुछ दिख रहा है एकदम। बहुत सारा कचरा था भाई, ये भी लगभग साफ़ हो गया है। इसमें भी बहुत कचरा था, इसने तो लगभग आधा लीटर तेल पी लिया साफ़ होने के लिए। तो ऐसा कुछ हाल है अभी। गाड़ी की बढ़िया वॉशिंग भी करा दी है, गाड़ी भी चमक रही है। अब पटपट इस पर अपन थोड़ा सा पहले WD-40 छिड़कते हैं और फिर एक कैप लगा के रख देते हैं गाड़ी को। अब डायरेक्ट दशहरे के दिन खुलेगी। अब भाई हम लोग अपनी गाड़ी पे WD-40 मारेंगे पूरे जहाँ जहाँ पे जंग का प्रॉब्लम है, और जहाँ जहाँ पे मतलब पूरे चेन पे भी। अपने पास यहाँ पे मोटूल का चेन ल्यूब भी है, पर अपन वो नहीं मारेंगे क्योंकि अभी अभी गाड़ी वॉश होके आई है और जंग लगने का खतरा ज़्यादा रहता है इस टाइम पे, इसलिए। और बारिश का सीज़न भी है, तो WD-40 बेस्ट ऑप्शन रहता है बारिश के टाइम पे। तो अपन पूरी गाड़ी पे अभी WD-40 मारते हैं। उसके बाद 3M का वैक्स है वो भी लगाएंगे। तो चलिए पटपट शुरू करते हैं। भाई चेन में हमने WD-40 तो पूरा मार दिया है। अभी हम लोग इस पे चेन ल्यूब नहीं मारेंगे, समझ लो कम से कम 1-2 दिन बाद मारेंगे, क्योंकि अभी जंग की प्रॉब्लम रहती है बारिश के टाइम पे, और धोने के बाद भी तो WD-40 आपको पहले मारना चाहिए।
अब ये हो गया, और बाकी जगहों पे भी चेक कर लेते हैं और वहाँ वहाँ भी मार देते हैं। अपने जाम हो गए थे तो अपन इस पे भी मार देते, क्योंकि फिर अगली बार कम से कम ढंग से खुलना चाहिए। तो भाई अपनी गाड़ी की यहाँ पे वॉशिंग हो गई है और पूरा हमने उसका चेन क्लीन वगैरह कर दिया है, WD-40 मार दिया है। अब हम लोग अपनी गाड़ी पे वैक्स करेंगे। इस बार पहली बार मैं 3M का यहाँ पे क्रीम वैक्स यूज़ करूँगा, तो देखते हैं इसका कैसा रिजल्ट रहता है, आपको भी दिखने मिलेगा। तो चलिए ये प्रॉपर करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो इसको खोलते हैं, देखते हैं ये कैसा सीन होता है। यहाँ पर तो अपना फोम है, एक बार शायद मैंने यूज़ किया था इसको, पर वीडियो नहीं बनाया था। अब ये कैसे खुलेगा, इसको तो ऐसे खोलना पड़ेगा। ऐसा कुछ सीन है, तो इसको यूज़ करते हैं अपने टंकी पे। हमने इस पे लिया है यहाँ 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 टंकी पे। इसको पहले अच्छे से बढ़िया मसाज करना पड़ेगा। इतनी मसाज तो मेरी भी नहीं हुई कभी जितनी गाड़ी की हो जाती है। पाँच मिनट ऐसे करेंगे जब तक ये सूख ना जाए, उसके बाद इसको माइक्रोफाइबर क्लॉथ से पोंछ देना है। उसके बाद मतलब वैक्स लगने के बाद इसको पोंछते हैं और फिर आप फ़र्क देखो, ये देखो एकदम से पूरा चमक गया। और इससे एक प्रोटेक्टिंग लेयर भी बन जाती है इसके ऊपर, तो थोड़ा सा अच्छा हो जाता है। इधर है, इधर भी मैंने थोड़ा सा मारा था, वो भी पोंछ लेते। ये देखो चमका कि नहीं चमका, ये देखो ऐसा। तो इसको पूरा चमकाता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ। तो भाई ऐसा कुछ फाइनल लुक आ रहा है अपनी गाड़ी का, और ये देखो। तो भाई वैक्स ने काम तो किया है बढ़िया, और उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड टेक केयर।